ये वाला पीसी खरीदते समय मेरे साथ बहुत बड़ा स्कैम हो गया था, वो भी मुंबई के सबसे फेमस पीसी शॉप से। इसमें लगा था गीगाबाइट का H81 मदरबोर्ड, जिसने मुझे बहुत ज्यादा परेशान किया था। सबसे पहले तो इसके अंदर HDMI का पोर्ट ही नहीं था और इसका कोई भी USB काम नहीं कर रहा है, सिर्फ इसके फ्रंट पैनल के 2 ही USB काम कर रहे हैं। इसके अंदर इंटेल i3 का 4th जनरेशन का प्रोसेसर लगा था। उसके बाद इसमें लगा था सैमसंग कंपनी की 8GB की DDR3 की रैम, जो की 1600 मेगाहर्ट्ज की थी। और अब ये खराब हो गया, इसलिए मैंने इसको छोटे भाई को खेलने के लिए दिए। उसके बाद इसमें लगा था 256GB के SSD, जो कि EVM कंपनी के है। इसके बाद इसमें लगा था ये वाला 550 वाट का पावर सप्लाई। कैबिनेट इसके अंदर एंटी स्पोर्ट्स आइस 100 का लगा था। तो भाई यहाँ पे आप बिल पे देख सकते हो कि 14,000 प्राइस लिखा है। तो आप यहाँ पे बिल पे साफ देख सकते हो कि इन्होंने इंटेल लिखा है, लेकिन इंटेल क्या है वो नहीं लिखा है। और यहाँ पे 8GB लिखा है, लेकिन क्या है 8GB का वो पता है नहीं। तो भाई देख सकते हो कि जेमिनी मुझे इसका टोटल प्राइस 8,000 बता रहा है, लेकिन चलो मैं 10,000 मान लेता हूँ। लेकिन मेरे 4,000 कहाँ गए? आप अपना ओपिनियन कॉमेंट में जरूर बताना।